जल्दी जल्दी आग जला देता हूँ। मैं जल्दी जल्दी अंडे को छील लेता हूँ और बना देता हूँ। उई, ये क्या कर रहा है? ये अंडे का छिलका इस दिन कर रहा है। अबे मोटू तेरे को बड़ी मार मारूंगा। अभी रुक जा। मैं तेरे इंडिया से हो तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लो। अब पाकिस्तान से हो तो कमेंट कर लो प्यारा प्यारा। और आप बताओ वीडियो अच्छी लगी कि नहीं। उई, तुझे समझ नहीं आता तू क्या कर रहा है? तेरा ले तोड़ दिया। अरे कहाँ जाएगा? मैं तेरे को फिर भी मारूंगा। अरे भागो यहाँ से, तोड़ देगा। मैडम जी ये क्या हो रहा है? टीवी धो रही हो? हाँ धो देती हूँ। सपने अरे पागल हो रहा थी और सही में पागल होती है। बताओ टीवी धुलने की चीज है? अरे मैं थोड़ा धुल रही थी।